लॉयड का एक एसी चेक करने। इसमें E5 का एरर आ रहा था, तो आके ऊपर हमने देखा आउटडोर नहीं चल रहा था इसका। फिर हमने कवर खोला तो यहाँ से ये वायर है, ये वायर जल गया है इसका। ठीक है, ये जो स्टार्टिंग वायर है ये जल गया है। तो अभी इसको रिपेयर करके उसके बाद इसको चालू करके दिखाते हैं। सबसे बेस्ट ऑप्शन है ऐसा कॉपर का एक पाइप में वायर लेके लगा दो, हमेशा कभी जलेगा ही नहीं यहाँ से। और कहीं से जल जाएगा लेकिन यहाँ से नहीं जलेगा।